दोस्तों, एक राहुल नाम का लड़का यमुना नदी पार करने के लिए नाव पर बैठता है। तो वहीं पर उसकी मुलाकात एक खूबसूरत लड़की जकड़ी से होती है, जिसे वो देखता है तो देखता ही रह जाता है। और जकड़ी का भी कुछ यही हाल होता है। अब कुछ देर में वो नाव यमुना नदी को पार करते हुए उस किनारे पर लग जाती है। लेकिन इस दरमियान इन दोनों के दिलों में एक दूसरे के प्रति प्यार का सैलाब उमड़ पड़ता है। वो दोनों एक दूसरे का हाथ थामे हुए नाव से उतरते हैं और उसके बाद एक दूसरे का नंबर ले लेते हैं और यहीं से एक बेहतरीन प्यार की शुरुआत होती है। दोस्तों, वो प्यार में सारी हदें पार कर जाते हैं। लेकिन दोस्तों, एक दूसरे के दिलों में जितना गहरा प्यार था उतना ही खौफनाक इसका अंजाम भी होता है। दोस्तों, एक दर्दनाक कहानी है। आइए जानते हैं पूरी कहानी इस वीडियो में। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बस वही रिक्वेस्ट कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरा हौसला बढ़ता रहे। दोस्तों, ये कहानी है उत्तर प्रदेश के बांदा जिले के पेलानी थाना क्षेत्र की एक व्यक्ति जिनका नाम गया प्रसाद वाल्मीकि होता है। उनकी 2 बेटियां थी और एक बेटा था। बेटियां बड़ी थी, उनकी वो शादी कर चुके थे और जो बेटा था वो रेलवे भर्ती की तैयारी कर रहा था। उसका नाम राहुल होता है। वो लखनऊ में पढ़ता था और एक दिन पेपर देने के लिए उसे फतेहनगर जाना था और उसके लिए वो यमुना नदी पार करते हुए फतेहपुर पहुंचने का प्रयास करता है। तो एक महाबड़ा गांव होता है, वहां पर आकर वो नाव पकड़ता है और उसके बाद जैसे ही वो नाव चलने वाली होती है तैसे ही एक खूबसूरत लड़की वहां पर जिसका नाम जकड़ी होता है वो आती है, नाव पर चढ़ने का प्रयास करती है। लेकिन दोस्तों, नाव डगमगा रही थी तो राहुल जो है वो किनारे पर ही बैठा था। वो खड़ा होकर जकड़ी का हाथ थाम लेता है और उसी का सहारा लेकर वो नाव पर चढ़ जाती है। लेकिन दोस्तों, अब वो उसका हाथ थाम लेता है तो फिर हाथ छोड़ने का मन नहीं करता और ना ही जकड़ी भी उससे हाथ छुड़ाने का प्रयास करती है। दोनों ही एक दूसरे का हाथ थामे हुए वहीं पर बैठ जाते हैं। अब उस नाव पर और लोग बैठे थे, लेकिन इस दरमियान वो दोनों एक दूसरे की आंखों में देखते हैं तो फिर डूब ही जाते हैं, एक दूसरे से बातें करते हैं। कुछ देर में वो नाव यमुना नदी को पार करते हुए दूसरे किनारे पर पहुंच जाती है और उसके बाद ये दोनों एक दूसरे का हाथ थामे हुए ही उस नाव से उतरते हैं। कुछ दूर वो साथ में चलते हैं और फिर एक दूसरे का नंबर ले लेते हैं, एक दूसरे से बात करने और मुलाकात करने का वादा करते हैं। दोस्तों, उसके बाद जो है वो अपने अपने घरों को चले जाते हैं। लेकिन जो जकड़ी थी उसका भी परिवार बड़ा था। उसके परिवार में 5 बहनें थी, समरीन, आफरीन, जकड़ी, शिबा और सीमा। उसके अलावा जो उसके पिता थे उनका नाम मोहम्मद हुसैन होता है, माँ का नाम हाजरा होता है, जबकि उसके भाई थे जिनका नाम कैफ होता है। उसके पिता और भाई मुंबई में एक मिठाई की दुकान पर काम करते थे। अब दोस्तों, इधर जो जकड़ी थी और जो राहुल था एक दूसरे का नंबर मिलाते हैं, एक दूसरे से बातें करने लगते हैं, दोनों प्यार हो जाता है। लेकिन जो जकड़ी की बहनें थी उनको पता चलता है कि जकड़ी किसी लड़के से प्यार करती है। लड़का हिंदू है और उसका नाम राहुल है। वो ये बात अपनी माँ से बताती है कि ऐसे ऐसे जो है जकड़ी किसी से बात करती है। तो उसकी माँ इस पर कड़ा एतराज़ करती है, नाराज़गी जताती है। वो जाति, धर्म और समुदाय की दुहाइयाँ देती है, कहती है कि क्यों तुम बात कर रही हो, क्योंकि उससे प्यार कर रही हो, तुम दोनों की शादी नहीं हो पाएगी। वो जाति अलग है, वो समुदाय अलग है, हमारा धर्म अलग है, हमारा समुदाय अलग है। लेकिन दोस्तों, अब दोनों इतना आगे बढ़ चुके थे प्यार में कि वहाँ से लौटना नामुमकिन था। जो जकड़ी थी वो अपने माँ से कहती है कि चाहे जो हो जाए मैं उसी से शादी करूँगी। लेकिन उसकी माँ उसे मना करती है। अब वो जो है ये बात राहुल को बताती है कि तुम हमारे धर्म के नहीं हो, तुम हिंदू हो, इसलिए तुम्हारी मुझसे शादी नहीं हो पाएगी, हम दोनों की शादी नहीं हो पाएगी। तो राहुल कहता है कि तुम्हारे लिए मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ, तुमसे शादी तो मुझे करना ही है।
तुम्हारे लिए मैं अपना हिंदू धर्म छोड़कर मुस्लिम भी बन सकता हूँ। अब इससे जो है थोड़ी बहुत जो जकरी थी उसे राहत मिलती है। वो कहती है ठीक है, अगर ऐसी बात है तो मेरे परिवार को तो बस इसी बात पर एतराज़ है कि तुम हिंदू हो। अगर तुम मुस्लिम बनने के लिए तैयार हो तो तुम मेरे घर पर आ जाओ और मेरे जो अम्मी अब्बा है उनसे बातें कर लो और उन्हें ये बात अपने मुंह से बता दो। अब दोस्तों जब ये बात राहुल सुनता है तो खुशी खुशी वो जो है जकरी के घर पर पहुंचता है। लेकिन जब वो पहुंचता है तो सर पर मुस्लिम की टोपी लगाए हुए और दाढ़ी जो है पहले से ही रखना शुरू कर दिया था। दाढ़ी भी रखा था, कुर्ता पैजामा पहना था, एकदम मुस्लिम लिबास में वो उनके घर पर पहुंचता है। जब जकरी की माँ हाजरा उसको देखती है, उसकी बहनें देखती है तो वो हैरान रह जाती है। उसे जो है इज्जत से बिठा है और उसके बाद जब जकरी उसे देखती है तो वो भी हैरान हो जाती है। उसे उम्मीद नहीं थी कि ये जो है और इस तरीके से यहाँ पर आएगा। लेकिन फ़िलहाल वो खुश हो जाती है और अपनी अम्मी से कहती है कि अम्मी यही राहुल है और देखो मेरे लिए ये जो है अपना धर्म छोड़ने को तैयार है। तो उसकी माँ कहती है कि सिर्फ लिबास से कपड़ों से मुस्लिम होना ज़रूरी नहीं है, इसके लिए मुस्लिम धर्म बाकायदा अपनाना पड़ेगा। इसके लिए तुम्हें जो है कुछ शर्त है वो माननी होगी। तो राहुल ने कहा मुझे जकरी के लिए सारी शर्त मंजूर है, अब क्या चाहती है, मैं सब करने के लिए तैयार हूँ। तो उसकी माँ कहती है कि तुम्हें कलमा पढ़ के इस्लाम धर्म कबूल करना पड़ेगा, इसके अलावा तुम्हें खतना करना पड़ेगा, इसके अलावा तुम्हें अपना नाम बदलना पड़ेगा, तुम्हें मस्जिद में नमाज भी पढ़नी पड़ेगी। राहुल सारा कुछ मान लेता है और वो हर शर्त को मंजूर कर लेता है, कहता है ठीक है। अब दोस्तों फिर उसके बाद वो कलमा पढ़ के इस्लाम धर्म कबूल कर लेता है और अपना खतना भी करवाता है और दाढ़ी तो रखा ही था, टोपी भी लगाता था। इसके अलावा वो मस्जिदों में नमाज पढ़ने के लिए भी जाने लगता है। लेकिन अब उसके जो पिता थे गया प्रसाद थे, उनका वो इकलौता लड़का था, उन्हें कोई आपत्ति नहीं थी। वो चिंतित तो ज़रूर रहते थे क्योंकि वो कहते थे कि जो कुछ तुमने किया ठीक ही किया, प्यार के लिए मैं प्यार के लिए मैं इसके लिए मना नहीं करूँगा, लेकिन इस बात का ध्यान रखना कि कहीं तुम्हारे साथ कोई धोखा ना हो, क्योंकि उसे दोनों ही समुदाय से धमकियाँ दी जा रही थी, हिंदू के तरफ से भी और मुस्लिम के तरफ से भी। उधर जो जकरी थी उसे भी अपने परिवार का पूरा समर्थन नहीं मिला था, क्योंकि उसकी एक बुआ थी और उसकी एक बहन थी। ये दोनों जो है इसके खिलाफ थी कि ये जो है उससे बात करती है या फिर उससे निकाह करने की ख्वाहिश करती है। वो दोनों इस बात के खिलाफ थी। इसके अलावा जो उसके ससा थे, ताऊ थे, वो भी उसके खिलाफ थे। और जो उसके पिताजी थे, जो उसके भाई थे, दोनों मुंबई में मिठाई की दुकान पर काम करते थे। अब वो लोग इसके खिलाफ थे या इसके पक्ष में थे ये तो नहीं कह सकते, क्योंकि जब भी जो भी चीज़ें थी वो लोग घर पे थे नहीं, वो लोग मुंबई में थे। तो फिलहाल दोनों तरफ से विरोध का सामना करना पड़ रहा था। लेकिन दोनों को ही उम्मीद थी कि उनकी शादी होगी, क्योंकि उसके बाद राहुल जो है जब धर्म अपना लेता है और उनके हिसाब से वो रहने लगता है, जैसा वो चाहते थे उस तरीके से रहने लगता है, तो वो लोग जकरी और राहुल को मिलने की आज़ादी दे देती है। दोनों एक दूसरे से मिलने लगते हैं और उस उम्मीद में रहने की जल्द ही उनका निकाह होगा। अब दोस्तों इसके अलावा जो राहुल था उसने अपना नाम बदलकर मुर्शिद भी रख लिया था। तो राहुल उर्फ जो मुर्शिद था वो एक दिन कहता है कि मुझे कुछ पैसे भी कमाना चाहिए। इसके लिए जो है वो कोलकाता चला जाता है, क्योंकि वो अपने पिता के साथ अकेले रहता था। उसके पिता की पत्ती की ज़मीन थी, वो वही करते थे और इसके अलावा वो मजदूरी वगैरह भी करते थे, तो घर में तो कोई कमी थी नहीं। लेकिन अब राहुल जो है उर्फ जो मुर्शिद है वो जकरी के लिए कुछ पैसा कमाने की सोचता है कि हमारी शादी होगी तो हम कैसे रहेंगे, हमारे बच्चे होंगे,
इसलिए वो कलकत्ता जाता है। लेकिन कुछ दिन बाद जो है वहाँ से वो मुंबई आ जाता है। मुंबई में भी कुछ दिन रहता है और उसके बाद फिर वहाँ से वो गोवा आ जाता है। गोवा में उसकी जो दोनों बहनें थी, एक का नाम शांति था और एक का नाम मालती था। तो मालती जो है अपने पति के साथ गोवा में रहती थी। वो अपनी बहन के पास जाता है और वहाँ पर भी वो कुछ दिन काम करता है और उसकी बहनें भी जानती थी कि ये जो है इस तरीके से रहता है। उन्हें भी कोई एतराज़ नहीं था, वो अच्छे तरीके से काम कर रहा था। और इधर जो है जकरी से उसकी माँ से लगातार बातें करता था और वो लोग इससे कहते रहे कि तुम्हारी शादी होगी ज़रूर, हम लोग तुम्हारी शादी करवाएंगे। लेकिन दोस्तों राहुल उर्फ मुर्शिद था, वो इधर गोवा में था और इधर दिसंबर 2026 में ये लोग जो है जकरी की शादी एक दूसरे युवक से करा देते हैं। और ये बात वहाँ पर गोवा में रहते हुए राहुल को जरा सा भी भनक नहीं लगी कि जिससे वो बातें करना चाह रहा है, जिससे वो शादी करना चाहता है, उसकी तो शादी हो चुकी है। वो बस बातें करता रहा, इस उम्मीद में रहा कि उसकी शादी होगी और वो खुशी खुशी पैसे कमा रहा था। लेकिन दोस्तों जब वो 6-7 महीने प्रदेश में रहने के बाद अपने घर आता है, अब वो इसी महीने फरवरी में गोवा से अपने घर आता है, उसे पता चला कि 3 महीने पहले ही जकरी की शादी हो चुकी, जिसके लिए अपना धर्म छोड़ दिया, हिंदू धर्म छोड़ के मुस्लिम बन गया, जिसके लिए खतना करवाया, जिसके लिए नाम बदल दिया, जिसके लिए धमकियाँ सही, जिसके लिए नमाज पढ़ा, उसकी शादी कैसे हो गई। वो परेशान हो जाता है और उसके बाद वो उसे मिलने के लिए तड़प उठता है। अब इत्तेफाक से जो जकरी थी वो भी अपने शहर के घर नहीं थी, वो अपने मायके में ही थी। वो उसके घर जाकर उससे मिलने का फैसला करता है। तो 16 फरवरी रात को 1 बजे वो उसके घर पर जाता है, उसके छत पर चढ़ता है और छत की जाली हटाकर फिर उसके कमरे में घुस जाता है। लेकिन दोस्तों फिर जब सुबह होती है तो पूरे इलाके में, पूरे गांव में दहशत फैल जाता है, क्योंकि जकरी के कमरे में राहुल और जकरी की लाशें पड़ी थी। बहुत ही निर्मम तरीके से उनकी भयंकर घटना कर दी गई थी। कुछ ही देर में पूरा गांव जुट जाता है, कई थानों की फोर्स वहां पर आ जाती है और फिर ये होता है कि यह सब कैसे हुआ। पुलिस वाले लोगों से पूछताछ करते हैं तो लोग बताते हैं कि हमें तो बस इतना ही पता है कि हिंदू था और फिर मुस्लिम बन गया। 3 सालों से 2022 से और अभी तक इन दोनों का प्रेम प्रसंग चल रहा था। इसके अलावा हमें कुछ नहीं पता है। लेकिन जब उसके घर वालों से पूछा गया, जकरी के माँ से, हजरा से पूछा गया, उसके सासा से पूछा गया, क्योंकि उसके पिता और भाई तो मुंबई में ही थे। तो जब इन लोगों से पूछा गया तो इन लोगों ने कहा कि ये रात को 1 बजे हमारे कानों में जकरी के सीखने की आवाज़ पड़ी। इसके बाद हम लोग जब उठे तो हमने देखा कि राहुल उस पर चाकुओं से भयंकर घटना कर रहे हैं और उसके बाद हमने देखा कि हमारे सामने कई बार कर दिया, तो हम उसको बचाने के लिए लाठी डंडा उठाकर जो है वो राहुल को भयंकर घटना करने लगा। उसके बाद कहीं अनजाने में ऐसी जगह चोट लग गई तो जिससे राहुल की इस दुनिया से विदाई हो गई। इसलिए राहुल ने जकरी को भयंकर घटना किया था। अनजाने में हमसे राहुल की भयंकर घटना कर दिया। लेकिन जो वो राहुल के पिताजी थे, गया प्रसाद थे, उन्होंने कहा कि इन्होंने धोखे से मेरे बेटे को बुलाया, पहले अपनी बेटी की भयंकर घटना की और उसके बाद मेरे बेटे को भी। उनका तो रो रो कर बुरा हाल था। अब दोस्तों उम्मीद है कि जल्द ही पुलिस इस केस का खुलासा कर देगी कि किसको किसने भयंकर घटना किया था। दोस्तों आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि आखिर गलती किसकी है, क्या धर्म की है, समुदाय की है, या फिर प्यार की है, या फिर राहुल की है, या फिर जकरी की है। आप कमेंट में ज़रूर बताएं। जो भी कुछ हुआ ऐसा नहीं होना चाहिए था, लेकिन आप क्या ही कहा जाए, बहुत ही दुखद ये घटना है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।